आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो डिस्कस करते हैं। कुछ ही दिन पहले मित्रों के साथ बैठा था, नॉन मेडिको थे। एक ने पूछा कि ये बताओ कि प्रीनाथ, कि बिना खांसी के भी ट्यूबरकुलोसिस होती है क्या? तो मैं मुस्कुरा दिया। मैंने कहा हाँ बिल्कुल हो सकती है। तो वो तो घबरा गए, बोले नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो बिना उसके तो हो नहीं सकती। मैंने कहा देखो ऐसा है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो है। ट्यूबरकुलोसिस होती है लंग्स में, और कैविटी डिजीज होती है तो खांसी आती है। पर यदि लंग्स में टीबी है ही नहीं तो खांसी नहीं आती। तो एक्स्ट्रा पल्मोनरी डिजीज और पल्मोनरी दो कैटेगरी होती है। एक वो टीबी जिसमें जो लंग्स में होती है, लंग्स में भी दो तरह की होती है, जिसमें इन्फिल्ट्रेट से कैविटी, और एक लंग्स का हिस्सा प्लूरल है, प्लूरिसी या पानी भर जाना। तो पानी भर के प्लूरिसी में भी जनरली खांसी नहीं होती है। और बुखार आना सब में तय है, बुखार आते हैं, भूख नहीं लगना, कमजोरी होना, थक जाना। परंतु खांसी मेन फीचर होता है पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस का, जिसमें लंग्स के अंदर, दोनों लंग्स के पेरेन्काइमल एरिया में इन्फेक्शन होता है, कैविटी बन जाती है, घाव बन जाते हैं, और खांसी बहुत ज़्यादा होती है। तो और कौन से ट्यूबरकुलोसिस आप पूछ रहे हैं? तो इसमें जो एक्स्ट्रा पल्मोनरी मतलब लंग्स के बाहर होते हैं, एक तो ग्लैंड्स की ट्यूबरकुलोसिस होती है, नेक में ग्लैंड होते हैं, यहाँ पर होते हैं मोस्टली, तो नेक सर्वाइकल ट्यूबरकुलोसिस होती है। तो एक होता है इंटेस्टाइन का, डाइजेस्टिव सिस्टम का, आंतों की ट्यूबरकुलोसिस होती है ट्यूबरकुलोसिस। तो लंग्स में नंबर 2, नंबर 3 पेट में भी पानी भर जाता है, एसाइटिस उसमें भी नहीं होता है। ब्रेन की टीबी है ट्यूबरकुलोसिस, मेनिंजाइटिस में खांसी नहीं होती है। तो ये कुछ कॉमन कंडीशन बन गई। बोन टीबी में भी नहीं होती है, यूट्राइन टीबी में भी नहीं होती। ऐसे करके जो ट्यूबरकुलोसिस आउटसाइड लंग्स है उसमें खांसी नहीं होती है। और लंग खांसी, और कभी कभी पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस में भी जो जो लो ग्रेड का इन्फेक्शन होता है उसमें भी खांसी जरूरी नहीं है कि ज़्यादा हो, या नहीं भी हो सकती है। थोड़ा प्लूरल फ्लूइड जब बनता है उसमें भी कम रहती है खांसी, या नहीं भी रहती। तो ये बड़े इंटरेस्टिंग सिनेरियो है जब आपको बिना खांसी की ट्यूबरकुलोसिस मिलेगी। पर यस, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं जब भी बॉडी में पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन होता है, तो लो ग्रेड फीवर मिलता है, लॉस ऑफ एपेटाइट मिलती है, थकान मिलती है, और वेट लॉस मिलता है। ये कॉमन फीचर्स होते हैं। थैंक यू।